सो हे गाइस, क्या आपने रैकेटेल ड्रम को देखा है? तो गाइस, ये बहुत सारी पैटों की आवाज़ निकाल लेती है, जैसे मैन, यहाँ पुल पैट प्लस, यहाँ तक कि रॉबिन की भी आवाज़ निकाल सकते हैं। और आप इस वीडियो में सुनकर बताना कि आपको किस बर्ड की आवाज़ सुनाई थी। अच्छी है।